ये है कावासाकी S2R मॉडल। देख सकते हैं इसमें क्या ही मस्त मस्त डिटेलिंग दी गई है इस बाइक में। इसके सारे चीजें वर्क करती हैं। ये देखो कुछ इस टाइप से लाइट्स जलती हैं। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। ये देखो, और स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे इस नए वीडियो में। तो आज हम फिर से लाए हैं एक सुपर बाइक। चलो इसको भी अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कैसी है बाइक। ये देखो भाई, ये देख सकते हो भाई, इसमें है कावासाकी निंजा S2R बाइक, जो कि काफी मस्त लग रही है। देखो चलो इसको भी फटाफट से अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं। कुछ इस टाइप से पॉलिथीन पैकेजिंग में आई है। ये देख सकते हो भाई, काफी मस्त लग रही है बाइक ये। इसके साथ हमें ये का स्टैंड मिलता है। ये देखो काफी मस्त है। ये पूरी बेस पे देखो बाइक खड़ी है। ये देखो यहाँ पे ऐसे मस्त तरीके से पैकेजिंग दी गई है जिससे बाइक गिरे ना। इसको भी कट कर लेते हैं। देखो भाई, अभी हमने इसको कट कर लिया। ये देखो हमने बाइक निकाल ली है। क्या ही मस्त बाइक लग रही है। ये देखो, इसमें डिटेलिंग काफी मस्त तरीके से दी गई है। इसका एग्रेसिव लुक देखो, यहाँ पे इस बेस से निकल भी जाती है। रुक जाओ, मैं आपको निकालता हूँ। यहाँ पे देखो पैकेजिंग गई है। मुझे लग रहा है शायद ये निकलेगी नहीं, लेकिन बाइक निकलनी चाहिए थी। तो ये देखो, अभी हमने बाइक निकाल लिया है। अब मैं आपको बताता हूँ ये कैसे निकलेगी। सिंपली इसके बेस में यहाँ पे स्क्रू से पैक था, तो स्क्रू आपको खोलना पड़ेगा। उसके बाद ये आपकी बाइक निकल जाएगी इसमें से। और ये मिलता है हमें ये स्टैंड, इस टाइप से यहाँ पे व्हील में आपके लग जाएगा। देख सकते कुछ इस टाइप से, और ऐसे बाइक खड़ी हो जाएगी। अब बाइक की डिटेलिंग की बात कर लेते हैं हम लोग। इसको अभी हम लोग निकाल लेते हैं। तो बाइक में बहुत बढ़िया बढ़िया डिटेलिंग दी गई है। देखो ऐसे इसके व्हील्स रोटेट हो जाते हैं। ये देखो, मैं आपको हैंडल से रोटेट करके दिखाता हूँ कुछ इस टाइप से। ये देखो, और इसके मॉन्स्टर आइस, ये देखो काफी एग्रेसिव लुक कुछ इस टाइप से। ये देखो, इसके बैक लाइट देख सकते हो। इसमें सस्पेंशन है। ये देखो, इसमें साउंड भी आता है। ये देखो इसकी लाइट्स क्या ही मस्त जल रही है। ये देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया बढ़िया डिटेलिंग दी गई है इसमें। हर एक जगह पे काफी अच्छे से डिटेलिंग दी गई है। यहाँ पे देखो इसका स्टैंड है कुछ इस टाइप से, ये भी हो जाता है, ऐसे लग जाती है। यहाँ पे देख सकते हो काफी मस्त इसकी टंकी वगैरह पे डिटेलिंग दी गई है। यहाँ पे कावासाकी की जगह कैसर लिखा हुआ है। कावासाकी लिखना चाहिए था। इसके साइलेंसर वगैरह आप लोग देख सकते हो, क्या ही मस्त लग रही है। इसके व्हील्स काफी मस्त हैं, बिल्कुल रियल रबड़ के हैं ये व्हील्स, देख सकते हो। यहाँ पे आगे पीछे सस्पेंशन पूरा मस्त काम करता है। ये देखो कुछ इस टाइप से ऐसे सस्पेंशन काम करता है पूरा अच्छे से। ऐसे सस्पेंशन से ये ऑन हो जाती है। अरे देखो इसका सस्पेंशन, ऐसे लाइट्स जलती है इसके आगे की। इसमें साउंड के इफेक्ट आता है। अगर आप इस बाइक को बाई करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से बाई कर सकते हैं। और मेरे चैनल पे ऐसे ही और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लो चैनल को, द बजट कलेक्टर हब को सब्सक्राइब कर लो। मैं यहाँ बजट सेगमेंट बाइक्स एंड कार्स टॉयज दिखाता हूँ, तो फटाफट से जाओ और सब्सक्राइब कर लो। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर देना।
और कमेंट में आप लोग ये भी बताना कि आपको अगर और कौन सी बाइक चाहिए या कार चाहिए, मैं उसकी भी अनबॉक्सिंग जरूर से करूँगा। तो फिर थैंक यू सो मच।